बेआईन कप सिरप चोरा चालाण मामलें में बलांगीर पुलिस बड़ कार्यानुष्ठान। कप सिरप जोगाउथिबा दुईटी कंपानीर 52 कोटी टंका फ्रिज करिछि बलांगीर पुलिस। पूर्वर कोलकातार डेफोडिल प्राइवेट लिमिटेड 6 कोटी टंका फ्रिज होइथिबा बेले हरियाणार लैबोरेट फार्मास्यूटिकल इंडिया लिमिटेड 46 कोटी टंकार बैंक अकाउंट फ्रिज करा जायछि। एमाने कप सिरप उत्पादन करी बिना प्रेस्क्रिप्शन रे व्यवसायी को जोगाउथिले कप सिरप। अधिक आलोचना करबा आम सहित दीपक पुरोहित बलांगीर जोड़ी होती। दीपक, जहाँ सूचना रोचे जे बेआईन कप सिरप चोरा चालाण मामलें में बलांगीर पुलिस गोटे बड़ कार्यानुष्ठान ग्रहण करिछि, कौन सूचना ए बाबद रे? देखो निश्चित भाव में बलांगीर आखपाख अंचल जेहेतु व्यापक मात्रा बेआईन कप सिरप एनिकी बिक्री होता जेहेतु पुलिस द्वंद्व पड़ा पाखापाखि अनेक गुड़ाए कप सिरप व्यवसायी कहतु कि कप माफिया कहतु से बलांगीर एक डिपो करते हब करते जहाँ नहीं पुलिस मुंड व्यथा कारण पड़ा जेहेतु पुलिस विभिन्न समय अपराधी मान गिरफ कर जेल पठाऊला कि परवर्ती पर्याय से बेल आसी पुणी कप सिरप व्यवसाय कर कोटी कोटी टंका रोजगार करते। तेज गत किसी दिन तले बलांगीर एसपी निर्देश में एक बड़ चढ़ाव कर जेहतु कि पाखापाखि 35 जन कप सिरप व्यवसायी और माफिया को पुलिस गिरफ करने सह 12,600 बोतल जबत कर जार आनुमानिक मूल्य पाखापाखि 40 लाख टंका हे। एपरी पुणी पुलिस ये कप सिरप माफिया को गिरफ करथिला। तेबे संपूर्ण भाव में यह व्यवसाय को मूलोत्पाटन करने शेष करने पुलिस एवं साइबर अटैक साहाय्य नहीं। तेबे एने कि जो कंपनी माने बलांगीर जो माफिया मान से कप सिरप जोगाउले तेज से बड़ धरण कार्यानुष्ठान ग्रहण कर। गत किसी दिन तले कोलकातार जो डेफोडिल कंपनी 6 कोटी टंका पुलिस जो बैंक अकाउंट अचल कर हरियाणार लैबोरेट फार्मास्यूटिकल इंडिया लिमिटेड कंपनी 46 कोटी टंका अचल कर जहाँ को लेकिन हरियाणार जो कंपनी रही जी कप सिरप जोगाउला तार 2 जन कर्मचारी गत काली राति बलांगीर आई बलांगीर पुलिस सहित आलोचना करेतु पुलिस जो प्रश्न करता मना कर बलांगीर कि ओडिशा को जो कप सिरप जोगाऊ ना एनिकी किसी कागजपत्र देखा। निश्चित भाव में पुलिस गोटे बड़ कार्यानुष्ठान ग्रहण करिछि। कप सिरप जोगाउथिबा दुईटी कंपानीर 52 कोटी टंका फ्रीज करिछि बलांगीर पुलिस। बहुत बहुत धन्यवाद दीपक।